एक गांव में दादाजी अकेले रहते थे। उनके घर के पीछे एक पुराना पीपल का पेड़ था। एक दिन उन्होंने देखा, पेड़ के नीचे एक सफेद नाग और छोटा बिच्छू साथ बैठे हैं। पहले तो दादाजी डर गए, लेकिन फिर उन्होंने दोनों को दूध का कटोरा रख दिया। हर दिन नाग और बिच्छू वहीं आते और चुपचाप दूध पीकर चले जाते। एक रात कुछ चोर घर में घुस आए। जैसे ही उन्होंने संदूक खोला, अचानक सफेद नाग फुफकारा और बिच्छू ने डंक मारा। चोर भाग खड़े हुए। सुबह दादाजी ने कहा, ये मेरे घर के रक्षक हैं, डर के नहीं प्यार के साथी हैं।